ये पक्षी कुछ भी खाने की कोशिश करता है, फिर चाहे वो कुछ भी हो, जैसे डॉग, कैट, कछुआ, कबूतर या दूसरे पक्षियों को भी पकड़कर खा लेता है। इसलिए इसको पानी का मगरमच्छ भी कहते हैं। बिल ये पेलिकन से जो ज्यादातर मछलियों को खाता है। इसके चोंच के नीचे बड़ा सा पाउच यानी थैली होती है। ये मोटी अक्ल का पेलिकन सोचता है इस थैली में सबको समा सकता है, इसलिए कई बार ये इंसानों को भी खाने की कोशिश करता है। ऐसे में अपने से बड़े साइज के जानवर को खाने के चक्कर में इसके खाने की थैली फट जाती है, जिसकी वजह से इसका खाना पेट में न जाकर चोंच से बाहर निकल जाता है और भूख से इसकी मौत हो जाती है। जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।